एक कमेंट आया था कि शफलेरा प्लांट की जो ग्रोथ है बिल्कुल भी नहीं हो रहे हैं। पहले आप मेरी 3 शफलेरा के प्लांट है उसको आप देख लो। ये वेरीगेटेड है और ये है ग्रीन वैरायटी। इन दोनों की ग्रोथ आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे हैं। लेकिन ये जो वैरायटी है दोस्तों लगभग तीनों पौधे को एक ही साथ मैंने खरीदे थे। इसकी ग्रोथ आप देख सकते हो कितनी कम है क्योंकि इस पौधे की जो ग्रोथ है वो बहुत ही स्लो है। आप इसकी जो पत्तियाँ है उसको देख लो। ये दो